जिंदगी ने धीरे धीरे एक बात सिखा दी। हर बात हर इंसान को समझाना जरूरी नहीं होता। पहले लगता था सबको एक्सप्लेन करना चाहिए, सबको अपना दिल साफ करके दिखाना चाहिए, पर वक्त में सिखाया लोग वर्ड से नहीं एक्शन से समझ आते हैं। संस्कृत में एक शब्द है विवेक, मतलब सही और गलत को शांत दिमाग से पहचान पाना। और जहां विवेक होता है वहां अननेसेसरी रिएक्शंस खुद ही कम हो जाते हैं। इसलिए अब ना हर बात का जवाब देता हूँ, न हर इंसान को अपना समझता हूँ। बस ऑब्जर्व करता हूँ, सीखता हूँ और फिर अपनी बाउंड्रीज बना लेता हूँ। क्योंकि मैच्योरिटी का मतलब सिर्फ समझदार होना नहीं, कभी कभी खुद को बचाना भी होता है।